वंदे मातरम साथियों। जीवन धारा प्राकृतिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य केंद्र अर्जुनी में आप सबका स्वागत है। जैसा कि दोस्तों हमने सुना है या आप लोगों ने भी ये सुना होगा कि अर्जुनी के स्वास्थ्य केंद्र प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र में बड़ी बड़ी गंभीर बीमारियां जिसे कहते हैं कभी ठीक नहीं होता, लाइलाज बीमारी है, ऐसे ऐसे केसेस जो है यहाँ ठीक होते आ रहे हैं। तो चलिए हम आज इन्हीं विषय पर बात करते हैं और इन संस्था के रोगियों से जानते हैं कि इन संस्था के रोगियों का क्या हाल चाल है और कैसे होते हैं, क्या का ट्रीटमेंट होता है, हम जानते हैं। तो आज हम आए हैं, ये कुछ थेरेपियाँ चल रही है, शायद इनके इलाज का कुछ अंग होगा। तो आइए हम चलते हैं, बात करते हैं सीधा। पहले ये है हमारे इस संस्था का सनत कुमार वर्मा जी, उनसे पूछते हैं, उनसे आइए सबसे पहले हम उनका परिचय लेते हैं। तो सर आप बताइए, आपका सबसे पहले आप अपना परिचय दे दीजिए कि आपका क्या नाम है, क्या करते हैं, कितने सारे हैं। सर मेरा नाम सनत कुमार वर्मा है। मैं जीवन धारा प्राकृतिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य केंद्र का मैनेजिंग डायरेक्टर हूँ। सर यहाँ पे हमारे पास है मिस्टर रुद्र कुमार वर्मा जी, जिनको प्रॉब्लम था। सर आप बताइए आपको क्या क्या प्रॉब्लम था। सर मेरे को 6-7 महीने से खांसी आ रही थी, लगातार खांसी आ रही थी, खांसी रुक नहीं रही थी। इससे पहले मेरे को कोविड था, कोविड के बाद लगातार खांसी बनी हुई थी। इसके पश्चात कुछ दिनों पश्चात पूर्व मुझे ये खांसी की समस्या कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई थी। उठने में दिक्कत आ रही थी, सांस लेने में थोड़ी दिक्कत आ रही थी, सांस फूल रही थी और लंग्स में इन्फेक्शन था। जी जी, आपके रिपोर्ट में क्या क्या आया है अभी? रिपोर्ट में सीआरपी सर बढ़ा हुआ था, 56% दिखा रहा था, 56 mgl दिखा रहा था सर, जो कि 0 से 5 होना चाहिए था। बोलते हैं बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। और अभी तो मेरा जैसे यहाँ स्वास्थ्य यानी जो भी ट्रीटमेंट चल रहा है सर, थेरेपी चल रहा है, बिल्कुल स्वास्थ्य में सुधार है सर। इसके पहले मैं सिरप की दवाई लेता था, खांसी की दवाई लेता था, तो उससे मेरे को जब मैं दवाई लेता था सर, तो मेरे को गले में यानी फंसा हुआ है दवाई ऐसा लगता था और दवाई का टेस्ट लगातार आते रहता था, जिससे मेरे को जब खांसी आता था और ज़्यादा समस्याएं होती थी, मेरे को उल्टियाँ आती थी सर, दवाई का उपयोग करता था तो। और सिरप का भी जब तक सिरप यूज़ कर रहा हूँ तब तक वो खांसी नहीं आ रहा है बोल देना चाहिए। और जैसे ही सिरप का इस्तेमाल मैं बंद करता था, खांसी जैसे पूर्व रहता था वैसे ही फिर से। तो रुद्र कुमार वर्मा जी, आप बताइए कि आप यहाँ क्या क्या औषधि ले रहे हैं, क्या क्या देते हैं हम यहाँ? सर यहाँ जो भी है यानी प्रकृति प्रदत्त जो भी चीज़ें हैं उनसे पीस कर या उनको ग्राइंड करके बनाया जाता है औषधि, और केमिकल का तो बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, जिसके कारण मुझे खांसी भी यदि कभी कभी आ रही है तो मुझे वैसा अनुभव नहीं हो रहा है जैसा मेरे को पहले होता था। पहले सीने में दर्द हो रहा है या तो दवाई का टेस्ट बाहर आ रहा है, ये सब होता था, लेकिन अभी ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा है सर। जो भी यहाँ जूस दिया जा रहा है सब यानी लाभप्रद है या मेरे को फ़ायदा पहुँचा रहा है ऐसे लग रहा है सर, है ना। और रोज़ अभी 7 किलोमीटर, अभी 2 दिन हुआ है मेरे को भी 7 किलोमीटर लगातार सुबह चल के आ रहे हैं, जा रहे हैं। उसके बाद ये थेरेपी को ले रहे हैं, लगातार पसीना निकल रहा है, अच्छा अनुभव हो रहा है सर। जी सर, रुद्र कुमार वर्मा जी 11 अक्टूबर को यहाँ आए थे, तो आज है 13 अक्टूबर, तो 2 दिन में कितना महसूस हो रहा है, कितना फ़र्क पड़ा है आपके स्वास्थ्य में? अच्छा अनुभव हुआ है सर। यानी पहले खांसी होती थी तो ऐसा लगता था जैसे फेफड़ा बाहर आ जाएगा, यानी बहुत ही खांसी यानी आता था तो लगातार आते रहता था सर। नहीं आ रहा था तो चलो नहीं आ रहा है ऐसा रहता था, लेकिन आ रहा है तो लगातार आता था सर। लेकिन अभी ऐसा हो रहा है कि एकदम नहीं तो नहीं बोलूँगा सर, लेकिन बहुत कम है। और उससे लेकिन मेरे को अंदर समस्या नहीं हो रही है फेफड़े में, या दर्द नहीं हो रहा है ना, ऐसा कोई समस्या नहीं हो रहा है सर। तो रुद्र कुमार वर्मा जी 2 ही दिन हुआ यहाँ आए हुए और काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट है इनका, और अभी थेरेपी ले रहे हैं और अच्छा खासा इम्प्रूवमेंट है सर इनका।
बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कि जो आप लोग ऐसे थेरेपी और प्राकृतिक चिकित्सा का इलाज कर रहे हैं। इससे तो हमारे आने वाले जो जनरेशन है या लोग हैं उन तक एक अच्छा संदेश जाएगा, क्योंकि काफ़ी लोग जो हैं काफ़ी पैसे बर्बाद कर रहे हैं अपने जो ऐसे जिसको डिसीज़ बोलते हैं। काफ़ी लोग परेशान हैं, अपना घर द्वार बिक जा रहा है पैसे के लिए, लेकिन स्वास्थ्य में सुधार नहीं मिल रहा है। लेकिन आप लोगों के द्वारा ये प्रयास है कि लोगों को एक अच्छे स्वास्थ्य दें, तो ये जानकर बहुत खुशी हुई है और आप लोगों का मेहनत है। तो आपको जितने भी सारे क्रॉनिक डिसीज़ हैं उनका ट्रीटमेंट हमारे प्राकृतिक चिकित्सा में है। ऐसा कोई बीमारियां नहीं है जो प्राकृतिक चिकित्सा से ठीक नहीं हो सकता। हमने ये करके दिखाया है और अभी भी चल रहा है बहुत सारे पेशेंट का ट्रीटमेंट। ठीक है सर, आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा, अगर कोई भी व्यक्ति आप लोगों से संपर्क करना चाहेंगे कोई इस जैसे, तो नीचे नंबर दे सकते हैं ना? बिल्कुल दे सकते हैं आप, है ना? तो कोई भी सीधा आ सकते हैं, अपना इलाज करा सकते हैं। संपर्क कर सकते हैं और प्राकृतिक चिकित्सा का लाभ ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये तो आप लोगों ने देख ही लिए हैं कि कैसे यहाँ पर थेरेपी दिया जाता है, कैसे यहाँ ट्रीटमेंट किया जाता है बिना किसी औषधि का, अंग्रेजी औषधि का, बिना किसी इंजेक्शन का। तो ये कुछ थेरेपियाँ हैं जिसको टेम्परेचर में उचित एक निश्चित टेम्परेचर में रखा जाता है। ऐसा सर से हम तो और चर्चा करेंगे और रोगियों से और चर्चा करेंगे, शायद उनके अभी वो थेरेपी ले रहे हैं तो ज़्यादा चर्चा नहीं कर पाएंगे, है ना? तो ठीक है मित्रों, आप लोग भी अगर आप चाहते हैं कि ऐसे किसी से बीमारी से ग्रसित हैं और अपना इलाज कराना चाहते हैं, तो नीचे नंबर दे दिया जाएगा, उस नंबर पर संपर्क करके आप लोग अपना उपचार ले सकते हैं। तब तक के लिए दोस्तों, आप लोग जहाँ भी रहिए स्वस्थ रहिए, स्वच्छ रहिए, अपने आसपास सफाई रखिए। धन्यवाद।